दो महापापी मनुष्य बांस काट रहे थे। बांस काटने के बाद जब एक मित्र बांस हटाने की कोशिश कर रहा था, तभी उसे एक चमकीला बर्तन दिखाई देता है। जब वह उसे निकाल कर देखता है तो उसमें बहुत सारे सोने के सिक्के होते हैं। उत्साहित होकर उसने अपने साथी को बुलाया। दोनों को लगा जैसे उनकी किस्मत ही बदल गई हो। उन्होंने सिक्के निकाले और जमीन पर लेटकर सपनों में खो गए। लेकिन तभी एक के मन में लालच आ गया। वह बोला, मैं खाना लेकर आता हूँ, और घर की ओर चल पड़ा। जब वह खाना लेकर लौटा तो उसका दोस्त कहीं दिखाई नहीं दिया। ढूंढते ढूंढते वह घबरा गया। तभी अचानक उस पर हमला हुआ। उसी दोस्त ने धोखा दिया था और उसे मार डाला। फिर वह खुद खाने बैठा, लेकिन कुछ ही देर में उसके मुंह से खून की उल्टी होने लगी। दरअसल उसके दोस्त ने खाने में पहले ही जहर मिला दिया था। अंत में दोनों मारे गए और वह सोना वहीं बिना किसी मालिक के